بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما باواز بلند اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم وصلي عليه باواز بلند الصلاه والسلام عليه يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله ایک مرتبہ اور باواز بلند الصلاة والسلام يا رسول الله وعلى آلك يا سيدي يا حبيب الله معزز حاضرین ناظرین و سامعین میں آج پھر اپنے ناظرین و سامعین کو نور ٹی وی کی وساطت سے حضرت جناب رومی رحمۃ اللہ علیہ کا پیغام پہنچانے کا ایک حق ادا کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ جناب رومی رحمۃ اللہ علیہ بندے اور خدا کے درمیان سفیر عشق ہیں، وہ محبوب کی بارگاہ تک محب کی اس شان سے رہنمائی کر رہے ہیں کہ جب قدم اٹھائے محب تو اس شان محبت سے، اس شان نیاز مندی سے اور اس شان آرزو مندی سے کہ اس کی یہ ادا محبوب دیکھ کر اسے اپنی بارگاہ کی جلوہ نمائی کے بعد وہ حوصلہ عطا فرمائے کہ محب در محبوب تک پہنچنے میں کوئی کمزوری نزدیک نہ آنے دے، کیونکہ محبوب ذات ایک ہے اور جلوے اس کے ہزاروں سے زائد ہیں، تو وہ ہر موقع پر نئے نئے جلووں کا اظہار فرماتا ہے، تو راہ سلوک میں، عشق کی اس منزل میں، محبت کے اس سفر میں جب جلوے محبوب کے جلووں کی رانائیاں مختلف رنگوں میں، مختلف شکل و صورت میں عیاں ہوتی ہیں، نمودار ہوتی ہیں، تو اسے حیرت ہوتی ہے کہ میں اس طرح توجہ کروں، اس طرح توجہ کروں، سیدھا آگے دیکھوں، اوپر دیکھوں، اپنا آپ دیکھ کے چلوں، یا محبوب کے اس پیارے انداز کو دیکھوں اور اپنے اور محبوب کے درمیان یہ مختلف انداز جلوہ نمائیوں کے دیکھ کر وہ حیرت میں ڈوب جاتا ہے۔ اس حیرت سے نکالنے کے لیے جناب رومی رحمۃ اللہ علیہ ایک پیغام عطا فرماتے ہیں، آپ ارشاد فرماتے ہیں جناب رومی رحمۃ اللہ علیہ کہ ذات تو ایک ہے، اور اس سے قبل ناظرین و سامعین آپ سماعت فرما چکے ہیں کہ حکومت وقت، جس دور کی بھی حکومت ہو، حکومت وقت سے مراد میری یہ حکومت نہیں جو آج ہے، حکومت وقت سے جس دور میں بھی ہو، وہ ہوگا تو وقتی، تو اس وقت کی، جس وقت کی حکومت ہوگی اس کا معاشی ایک نظام ہے، معیشت کی پختگی کے لیے وہ صنعتوں کے علاوہ وہ زراعت کی طرف توجہ دیتے ہیں، اور زراعت کے لیے پانی لازمی ہے اور آب رسانی کے لیے نہر ضروری ہے، کھیتوں کو سیراب کرنے کے لیے نہروں کا ہونا لازمی ہے، کچھ عرصے کے بعد جب نہریں بھر جاتی ہیں، پانی تھوڑا ہوتا ہے، نہر کے دونوں کناروں تک پانی پھیلا ہوتا ہے،
देखने वाले ये समझते हैं कि नहर बुनियाद से सतह तक, ये अपनी तह से सतह तक लबालब है, दोनों किनारों तक पानी लहरें ले रहा है, पानी काफी है। लेकिन हकीकत से आशना लोग जानते हैं कि ये लहरें ही बता रही हैं कि पानी की मिकदार कम है। वो हर लहर और हर मौज का अंदाज देखने के बाद वो फैसला करते हैं कि नहर में पानी कम है। तो फिर वो करते क्या है, जहां से पानी निकलता है और नहर में दाखिल होता है वहां पानी को रोकते हैं, नहर साफ करते हैं, मुकम्मल सफाई के बाद पूरी कुव्वत से पानी छोड़ते हैं। ये पहले दर्स में आप सुन चुके हैं। आपकी इस दिलबस्ता समाज और एक पुख्ता समाज के बाद इसकी तफरी ये है कि जिस तरह नहरें साफ होती हैं और फिर वह भरपूर पानी उसमें आता है और दाएं बाएं खेत सराब होते हैं, इस तरह हकीम अज़ली, महबूब हकीकी, माबूद हकीकी, मकसूद हकीकी, मतलूब हकीकी अपने तालब के जिस्मानी मामलात को रोक देता है। तकालीफ बढ़ती हैं, सेहत गिरती है, खाना पीना छूटता है, बेआरामी रास्ते रोकती है, जिस्म कमजोरी की तरफ मायल होता है, असबाब छूटते हैं, वसाइल टूटते हैं, आदमी हैरान और परेशान होता है, मुस्तरिब होता है। उस वक्त वो मालिक हकीकी इस इज़्तिराब के बाद उसकी पूरी तवज्जो रूहानियत की तरफ मुब्तला करके, जिस्म को कमजोर करके रूहानियत को कुव्वत देकर बेदार फरमाता है। तो जब वो आदमी जिस्म से हटकर रूहानियत की तरफ मायल होता है तो उसको वो इज़्तिराब में खुशी महसूस होने लगती है। बाहर कर तो उसकी तवज्जो रूहानियत की तरफ मुतवज्जे करके जिस्मानी ज़ाहिरी इज़्तिराब व परेशानी हीजान व आलाम से उसको बेनियाज कर देता है। फिर अनवार की बारिश शुरू होती है, फिर वसल की उम्मीद यकीन में ढल जाती है, फिर उसे महसूस होता है कि मेरा महबूब अभी पर्दे उठाकर मुझे अपने वसल से महसूस फरमाने वाला है। तो उसकी एक एक तलखी को अल्लाह ताला अपने वसल की उम्मीद में जज्ब करने के बाद जब वो अंदरूनी और बैरूनी तौर पर पूरी इस्तेदाद के साथ मुतवज्जे होता है तो खुदा तो महबूब हकीकी पर्दा उठाकर उसे अपने जलवे अता फरमा देता है। अब इस जलवा सामानियों के बाद जनाब रूमी फरमाते कोई एक जलवा तो नहीं है, हजारों जलवे, हजारों में फिर लाखों हैं, लाखों में फिर करोड़ों जलवे। तो जब जलवे, जब उसकी कैफियत जलवे, उनकी कैफियत ये तबादल होते हैं, मुतबादल होते हैं, एक के बदले दूसरा, दूसरे के बदले तीसरा, और फिर रंग जुदा, कैफियत जुदा, असरात जुदा, नताएज जुदा, तो फिर बंदा हैरान हो जाता है, इस हैरत में डूबता है। जब वो हैरत में डूबता है तो फिर वो अपनी मंजिल की तलाश में इधर उधर सरगर्दां फिरता है, लेकिन इस दौरान वो इबादत नहीं छोड़ता, वो रियाजत नहीं छोड़ता, वो सजदे नहीं छोड़ता, वो रकू नहीं छोड़ता, वो ज़ौक़ो मोहब्बत की जो मंजिलें तैड़े तय कर रहा था वो रफ्तार उसी तरह चलती है, मगर साथ साथ हैरत भी चलती जा रही है, साथ साथ हैरत भी चलती जा रही है। मैं आगे चल के अर्ज करूंगा कि ये हैरत कौन सी हैरत है और सूफिया की जबान में इस हैरत का मकाम क्या है, सूफिया की निगाह में हैरत का मकाम क्या है और उनकी नजर में है इस की हैसियत क्या है, ये मैं आगे चल के अर्ज करूंगा। लेकिन वो इबादत नहीं छोड़ता, मुस्तरिब होता जाए सजदे बढ़ते चले जाते हैं, बेचैन होता चला जाए सजदे बढ़ते चले जाते हैं, कभी कायम में, कभी रुकू में, कभी सुजूद में। वाबादुर्रहमानजीना ये वो लोग हैं कि जब इन्हें देखते हो तो ये कभी सजदे में नजर आते हैं, कभी रुकू में नजर आते हैं, कभी कायम में नजर आते हैं। ये अपने महबूब की चाहतों में इतना डूबते हैं कि उसकी
उस चाहत की हकीकत को पाने के लिए ये लोग सजदों में डूब जाते हैं, ये लोग रकू में उतर जाते हैं। इसकी दो वजह, सजदे ज्यादा करना, रकू लंबे करना, कि दुनियादार करीब ना आए और महबूब अपने कुर्ब से मुझे दूर ना कर दे। दुनियादार करीब ना आए और महबूब मुझसे दूर ना चला जाए। सजदे लंबे और रकू दराज। लेकिन ये छोड़ता नहीं। यहां जनाब रूमी रहमतुल्लाह अलैह बड़ी प्यारी बात फरमाते हैं, तवज्जो फरमाए। कार बेचूरा के कैफियत निहद, इनके गुफ्तम हम जरूरत मीद हद। रब्बुल आलमीन की कैफियत करोड़ों हैं, वो जिस तरह चाहे अपने बंदे को, अपने चाहने वाले को, अपनी मोहब्बत में डूबे हुए इंसान को, अपने इश्क की तपश से जले हुए उस माजूर आशिक को वो जिस तरह चाहे करीब कर सकता है। लेकिन इनके गुफ्तम हम जरूरत में जिहाद, जो हमने कहा है ना कि ये सजदे नहीं छोड़ता, ये रकू नहीं छोड़ता, ये इबादत नहीं छोड़ता, ये तलावत नहीं छोड़ता। क्यों? इसलिए कि ये दस्तूर है, ये मंशूर है कि जो इस तरफ आए वो सजदे लेकर आए, जो इस तरफ आए वो रुकू की वादियों से गुजर कर आए, जो इस तरफ आए वो कयाम और कौद जलसा और जलूस के साथ गुजरता हुआ आए, उसका एक एक लम्हा मेरी याद में आए। वरना हम जो चाहें तो बगैर सजदे के भी हम वसल से मालामाल कर सकते हैं, हम चाहें तो बगैर नमाज के भी कुर्ब दे सकते हैं, हम चाहें तो बगैर इबादत, बगैर तलावत के भी अपने कुर्ब से माजूज कर सकते हैं, मुतकय्यब कर सकते हैं। लेकिन दस्तूर और मंशूर यह है कि सजदे करते हुए आओ। सालेहीन का यही दस्तूर है और मैं अपने सालेहीन मकबूल बंदों का दस्तूर नहीं बदलना चाहता, मैं इनका दस्तूर नहीं बदलना चाहता। उस दस्तूर को कायम रखने के लिए मैं चाहता हूं कि जो भी आए वो सजदे करता हुआ आए, जो भी आए वो रुकू करता हुआ आए, जो भी आए वो और आदो वज़ाइफ और मेरे नाम की तस्बीह और गीत गाता हुआ चला आए। इसलिए फरमाते हैं कि तरीके तो बहुत हैं, लेकिन वसूले अल्लाह के लिए हमने इबादत का सिलसिला रखा है। वरना हम जो चाहें तो बगैर नमाज के भी अपना दीदार दे सकते हैं, लेकिन मेरे दोस्तों का जो तरीका है मैं उसको कायम रखना चाहता हूं। इसलिए फरमाया कि ये जो मेरे दोस्तों का तरीका है ये सिरात मुस्तकीम है, और जब तक तुम सिरात मुस्तकीम इख्तियार नहीं करोगे मंजिल पे नहीं पहुंचोगे। और सिरात मुस्तकीम खुदा के दोस्तों की आदतों का नाम ही सिरात मुस्तकीम है। उनके किरदार, उनके गुफ्तार, उनकी सीरत, उनकी सूरत, उनके निशस्त और बर्खास्त, उनका बोलना उठना, खाना पीना, इबादत और इबादत का दस्तूर, रियाजत और रियाजत का मंशूर, ये जितना ये सालेहीन की आदतें और उनके कारनामे हैं, खुदा फरमाता है उनकी आदतों का नाम ही सिरात मुस्तकीम है। लिहाजा जो चाहे मेरी तरफ आना वो सिरात मुस्तकीम पे आए। अजब बात है कि किसी की बात मान ली जाए उसकी जात ना माने, ये बात समझने की कोशिश करो। नाजरीन और सामीन, आप ये मेरी बात समझे कि किसी को बात मान लेना और जात ना माने कैसी कोई दूरज अक्ल बात है। ये जिसने जात मानी वह बात मानेगा, तो मालूम हुआ कि बात मानने से पहले जात मानो, जात नहीं मानोगे तो बात क्या मानोगे। और आदमी बात माने और जात ना माने तो गोया वो अपने लिए कुछ देख रहा है, और जिसने जात मानी वो अपने महबूब के लिए सोच रहा है, तो अपने लिए सोचने वाला अपनी सोच के मुताबिक रास्ते ही में लुट जाता है। लेकिन जो महबूब के लिए सोचे कि मैं उसी का हूं, उसी का होके रहूंगा, वो गुम भी हो जाए तो मंजिल ही पर जाके सर उठाता है। इसलिए फरमाया कि पहले जात मानो फिर जात की बात मानो। तो सिरात मुस्तकीम पर चलने वाले वो लोग जो इस सरफाते वो मानो। और ये कौन लोग हैं, ये कौन लोग हैं, ये अंबिया हैं। तो मालूम है कि अंबिया के हुक्म को मानने से पहले नबी के हुक्म से पहले नबी की जात को तस्लीम करो, और जब नबी की जात को तस्लीम करोगे तो फिर नबी की बात को भी तस्लीम करोगे, और जब नबी को तस्लीम कर लोगे तो फिर तुम्हारी अकल जवाब दे जाएगी
कि ये ज़ईफ़ है, ये सही है, ये सही नहीं। जो तेरी मर्जी की बात हो वो मानो, जो तेरी मर्जी की ना हो वो ना मानो। ये उस वक्त है जब ज़ात से राबता ना हो, सिर्फ बात तक ही ताल्लुक हो। और जब ज़ात से राबता हो तो अपना इख्तियार सलब हो गया, जो कौल महबूब का वही मेरी जिंदगी का मंशूर है। मालूम हुआ पहले ज़ात है फिर बात है। हजरात मैं एक बात और अर्ज करूं, ये नमाज खुदा को क्या फायदा देती है, ये रोजा खुदा को क्या फायदा देता है? कामिलीन ने मुशाविर हटाकर रकू और सुजूद में उसकी वहदत, उसकी मोहब्बत और उसकी जात के साथ जो आशनाई जगाई है, उस आशनाई को इंतहा पर पहुंचाने के लिए जो उसूल वजा किए हैं वो यही अरकान है, यही अरकान है। तो जो अरकान छोड़कर मालिक के करीब जाना चाहे वो बेअक्ल जरूर है, और जो अरकान पर अमल करे लेकिन जिस सदके से अरकान मिले, जिसके जिसके फेल का नाम रुकने इस्लाम है, जिसके फेल का नाम दीन है, उस जात से वाबस्ता ना हो और नमाज पढ़े और सिरात मुस्तकीम पर चले, नमाज पढ़े लेकिन जिसने नमाज दी है उससे राबता ना हो, तो ये नमाज भी लगभग और बातिल है। तो मालूम हुआ कि पहले जात है बाद में बात है। यहां जनाब रूमी फरमाते हैं कारे बेचूरा के कैफी यत निहद इनके गुफ्तम हम जरूरत मी देहद। ये तो हमने जरूरत के लिए कहा है, मैं मालिक हूं, खालिक हूं, साहिब इख्तियार हूं, मैं चाहूं तो बगैर इबादत और अहकाम के भी वसल दे दूं लेकिन नहीं देता, इसलिए कि मेरे दोस्तों ने जो किया है मैं उसी को कायम रखूंगा। आगे इरशाद फरमाते हैं गह चुनी बिन मायदो गाजिदई जुज के हैरान नी न बाशद कार दी। गह चुनी बिन मायदो गाजिदई जुज के हैरानी न बाशद कार दी। कभी तो उसके कैफियत, कभी तो उसके जलवे एक सूरत में नजर आते हैं, कभी उससे बरक्स नजर आते हैं, कभी एक रंग में जलवे नजर आते हैं, कभी उसके बरक्स नजर आते हैं। और जुज के हैरानी न बाशद कार दी, लेकिन ये हैरानी जो है ये हर मामले में नहीं है, ये तो सिर्फ कारे दीन में है। यहां कारे दीन से मराद अहकाम नहीं है, सोमो सलात नहीं है, हज्जो जक़ात नहीं है, यहां सैरे सलूक है, यहां मकामे तसव्वुफ के एतबार से कुर्बे खुदा का जो मकाम है, कुर्बे खुदा की जो कैफियत है उसको कारे दीन कहा है। और इसमें हैरत होती है, और हैरत की दो किस्में, अगर इसको मैं अहकाम दीन कहूं और फिर इसमें हैरत हो तो यहां हैरत में शक मुराद होगा। तो जब अहकाम दीन में अरकान दीन में दीन के अरकान हों या दीन के अहकाम इसमें शक हो तो बंदा बेदीन हो जाता है। जो दीन में जब शक करने लगे तो कुछ भी नहीं रहा उसके पास। लिहाजा यहां कार दीन से मुराद अहकाम शरीयत नहीं है बल्कि सैर सलूक है, ये राह सलूक है और कुर्ब हुजूर है, और खुदा को पाने और उसके वसल के जो तकाजे हैं ये उसको कारे दीन कहा गया है। तो यहां हजरात गिरामी तो जब्जब से निकालने के लिए फरमाया कि ये जो हैरत है ये इसके दो मकाम है, एक हैरत मजमूमा है और एक हैरत महमूदा है। जो हैरत बंदे को गम में मुबतला कर दे और इबादत से रोक दे और दुनियावी फिक्र माश में, दुनियावी लज्जतों के फुकदान में वो आकर परेशान होता है, ये हैरत मजमूमा है। और हैरत महमूदा किसको कहते हैं? हजरा सुने, ये बहुत खूबसूरत बात है। हैरत महमूदा
एक मंजिल पर सूफी फायज हुआ, जब यहां से निकलकर दूसरी मंजिल पर पहुंचता है तो यह महमूद हैरत है। पहली मंजिल से जब दूसरी मंजिल में जाता है तो उसके ख्याल, वहम, कयास, इलम, दिरायत, सोच, फिक्र, अंदाज, इससे वरा उल वरा बेनिहायत कैफियत नजर आती है। जब उस कैफियत में कदम रखता है तो उसे हैरत छा जाती है कि मैं कहां और ये मंजिल कहां, मैं कहां और ये कहां, ये अनवार, ये कैफियत, ये मोहब्बत, ये सौगात, ये इनायत और ये कुर्ब, मुझ जैसे को ये मंजिल, इसमें वो हैरत मचा जाता है। फिर उसके अंदर इस हैरत से खुशी पैदा होती है, खुशी पैदा होती है, उस खुशी में उम्मीद वसल कायम होती है, और जब ये उम्मीद यकीन बनने लगे तो हैरत और बढ़ना शुरू हो जाती है, हैरत और बढ़ना शुरू हो जाती है। तो यहां फरमाते हैं कि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन कभी सलूक के जरिए, और यहां दो चीजें, एक है मजजूब सालिक और एक है सालिक मजजूब। एक वो लोग हैं कि जिसको इब्तदाही में जलवा मिला, बर्दाश्त ना कर सका, अकलो होश खो गया, ये मजजूब हो गया, कोई जमाना जज्ब में गुजरा, फिर कभी होश में आया तो फिर सलूक की राह पे चल पड़ा। और एक ये है और एक वो है कि जो पहले शरीयत, तरीकत, हकीकत, इस राह पे चलता रहा, इबादत, रियाजत, इबादत, मोहब्बत, तलावत, तमाम बंदगी के लवाजमात पूरे करता रहा, हजरात ये सलूक है, इसको सालिक कहते हैं। सलूक एक रास्ता है, इस पे चलने वाले को सालिक कहते हैं। जो रास्ता खुदा के कुर्ब पर पहुंचा दे उस रास्ते को सलूक कहते हैं, और जो कुर्ब खुदाबंदी की तलाश में निकले उसको सालिक कहते हैं। ये बंदगी, बंदगी के साथ जिंदगी को रोशनी देता है, ये बंदगी के साथ जिंदगी को ताबानी देता है। ये बढ़ते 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 जब कुर्ब पर पहुंचता है अचानक पर्दा हटता है, और जलवाए महबूब वसल की शक्ल में जब उसके रूह और दिल पर पड़ता है तो होश वकल खो बैठता है। ये सालिक मजजूब है, ये सालिक मजजूब है। और इसीलिए हजरत जामी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इसको आसान न समझो, जिनहार अजी बयाबा ई राह बेनिहायत, होश करो, ये वो रास्ता है जिसकी इंतहा नहीं है। और सादी यहां आके फरमाते हैं, दरी मरता कश्ती फरोशुद हजार के तख्ताना शुद पैदाए बरकनार, कि ये वो समंदर है कि जिसमें हमने बहुत काफले, बहुत बेड़े गर्क होते देखे, और किसी कश्ती और जहाज का कोई तख्ता हमने किनारे पे तैरता हुआ नहीं देखा, डूबे तो डूब ही गए हैं। और मियाँ साहब, मियाँ मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये सलूक की जो वादी है इसमें चलने वालों, पक्का पैर जे दरी जे धरना तिल के नहीं मत जावे, पक्का पैर दरींजे दरना तिलक नहीं मत जावे, जो इस पासे जावे मोहम्मद सो सिर बाजी लावे। ये इश्क की मंजिल है, ये इश्क की मंजिल है, ये मोहब्बत का सफर है, ये हया का सफर है, ये वफा का सफर है, ये खुद को भूल जाने का सफर है, ये नेस्ती का सफर है। जब नेस्ती में कमाल होगा तो हस्ती मिलेगी, और जब हस्ती मिलती है तो वसल महबूब मिलता है। ये नेस्ती का सफर है, जब नेस्ती कमाल पर पहुंच जाए तो वसल होता है, जब वसल मिले तो हस्ती लेकर उठता है। यहां सैर सलूक इसके तीन मकाम है, सैर सलूक में तीन मकाम है, सैर लल्ला, सैर फिल्ला, सैर मिनल्ला। क्योंकि सैर सलूक है ये, सैर लल्ला, सैर फिल्ला, सैर मिनल्ला। बंदा अपनी जात से खुदा की तरफ रुजू कर जाए, फना से बका की तरफ चला जाए, अपनी जात से जाते खुदा की तरफ निकल जाए, और जब अपनी जात से निकलेगा तो अपनी जात से बेनियाज हो जाएगा। तलब, तलब, तलाश, जुस्तजू, गुफ्तगु, आरजू, कूबकू, एक ही महबूब है, उसके सिवा कोई नहीं। गुफ्तगु है तो उसी की, जुस्तजू है तो उसी की, आरजू है तो उसी की, और कूबकू फिरे तो याद उसी की।
तो अपनी ذات سے نکل کر جب اس کی ذات کی طرف چلتا ہے تو اس کو سیر اللہ کہتے ہیں. یہاں زمین و زمان، مکین و مکان حد نظر سے گر جاتے ہیں، اس کی توجہ کا نشانہ نہیں بنتے. توجہ توجہ اور شوق لکھا ایک ہی طرف ہوتا ہے، ایک ہی طرف، اسے کہتے ہیں سیر اللہ. اور جب اللہ رب العالمین وصل عطا فرمائے اور رب کے وصل کے جلووں میں وہ بندہ گم ہو جائے، اسے کہتے ہیں سیر فی اللہ. اور جب تک خدا چاہے وہ اپنے جلووں میں اس کو گم رکھتا ہے، اور جب وہ چاہے تو وہ جلوے واپس کرتا ہے. یہ اس کو واپس جب عالم ہوش میں لاتا ہے تو سیر من اللہ ہے، سیر من اللہ شروع ہوتی ہے، گویا سیر من الخالق الى الخلق، اس کو کہتے ہیں سیر من اللہ. پہلے یہ خدا کی طرف گیا تھا، پھر خدا کے جلووں میں گم ہو گیا، اب خدا کے جلووں سے کو لے کر ہوش میں آ کر واپس اپنی منظر کی طرف آ رہا ہے. اور جب یہ ادھر جائے تو مدہوش ہوتا ہے، جب گم ہو جائے تو ذات سے بے نیاز ہوتا ہے، جب ادھر سے واپس آئے تو زمین و زمان اس کی نظر میں ہوتے ہیں. سبحان اللہ، زمین و زمان اس کی نظر میں ہوتے ہیں. اور اسی لیے جناب سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، گہے بر تارم اعلیٰ نشینم، گہے بر پشت پائے خود نبینم. ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ دو عالم میری نظر میں ہوتے ہیں، اور ایک وقت ایسا ہوتا ہے کہ ہم اپنا پاؤں بھی نہیں دیکھ سکتے. ایک وقت ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں اپنا پاؤں بھی نظر نہیں آتا، اور ایک وقت ایسا ہم پر آتا ہے کہ دو عالم کھل کر سامنے آ جاتے ہیں. گویا جب جلووں میں گم ہوتے ہیں تو کچھ نہیں نظر آتا، اور جب جلووں سے فارغ ہو کر ایک نئی تابانی لے کر آتے ہیں دو عالم میں ذرے ذرے پر نظر رکھتے ہیں. اور یہاں حضرت ملا علی قاری فرماتے ہیں کہ جب انسان اس عارضی جسمانی کیفیات، فانی لذات اور دنیا اور اس کے تقاضوں سے آزاد ہو جائے تو خدا اس کو ملاء الاعلیٰ سے وابستہ کرتا ہے. اور جب وہ ملاء الاعلیٰ سے وابستہ ہو جائے، فطر الکل کالمشاہدے، پھر وہ سارے جہان کو دیکھتا ہے جس طرح کہ اپنی ہتھیلی پر لکیریں دیکھتا ہے. سبحان اللہ، اذا تجردت عن بدنیت وخرجت واتصلت بالملاء الاعلیٰ فطر الکل کالمشاہدے. اذا تجردت عن البدنیت خرجت واتصلت بالملاء الاعلیٰ فطر الکل کالمشاہدے. جب روح جسم سے آزاد ہو کر خدا کے نور سے منور ہو کر فارغ ہو کر پرواز کرتی ہے تو ملاء الاعلیٰ سے وابستہ ہوتی ہے، اور جب ملاء الاعلیٰ سے وابستہ ہو فطر الکل کالمشاہدے، پھر سارے جہان کو دیکھتی ہے جس طرح اپنے سامنے کوئی چیز رکھی ہوئی کو بغور دیکھتا. حضرات گرامی، یہ ہے وہ مرتبہ جو سیر سلوک میں، سیر اللہ میں، سفر سلوک میں انتہا پر بندہ پہنچتا ہے اور خدا کی نوازشات سے مالا مال ہوتا ہے. یہاں بڑی پیاری بات حضرت جناب رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، کاملہ کس سر تہا کی آگہن، کاملہ کس سر تہا کی آگہن، بے خودو حیران مستو والن، بے خودو حیران مستو والن. یہ کامل لوگ جو سارے سلوک میں قرب منزل پر فائز ہو کر حد کمال کو پہنچتے ہیں اور اپنے محبوب کو پا لیتے ہیں، یہی کامل لوگ ہوتے ہیں. یہ کامل لوگ حقیقی راز سے آشنا ہوتے ہیں، جو حقیقی راز ہیں اس سے آشنا ہوتے ہیں، اس آشنائی کے بعد بے خود ہوتے ہیں، اپنے آپ سے آزاد ہوتے ہیں، حیران رہتے ہیں، حیران اس کے جلووں کی مستی میں گم ہوتے ہیں، اس کو حیرت کہتے ہیں، حیران ہوتے ہیں اور اس کی محبوبیت اور اس کے جلووں اور اس کے پیار اور اس کے انوار کی برسات میں مست ہوتے ہیں، مست ہوتے ہیں. دیکھو شرابی تھوڑی دیر کے لیے شراب کے نشے میں جب مست ہوتا ہے تو وہ جو بکواس کرتا ہے، لغویات اول پھول بکتا ہے، وہ شرابی جو حرام شراب جو رب العالمین نے منع کی اور وہ شراب پیتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا وہ شراب پیتا ہے، خدا نے فرمایا جو مومن ہوگا وہ شراب نہیں پیے گا،
लेकिन वो गुनाहगार जिसके दिल पर शैतान गालिब है और खौफ खुदा निकल गया, वो शराब पीता है, वो शराब भी पीता है और खुदा का अजाब भी पी रहा है। वो शराब क्या पीता है? अल्लाह के अजाब को दावत दे रहा है। थोड़ी देर के लिए जब वो मस्त होता है तो वो उसे कोई पता नहीं होता कि मेरा फेल हलाल है या हराम है, मेरे सामने माँ है या बीवी है या बहन है, मेरे सामने बुजुर्ग हैं या छोटे हैं। जो मुंह से आए वही बकता रहता है, इसलिए कि शराब का नशा उसको मस्त कर देता है और मस्ती में अकल खो देता है। लेकिन यहाँ जनाब रूमी फरमाते हैं कि ये दुनिया का लानती शराब आदमी को मस्त कर दे तो बेहुदा कर देता है, आवारा कर देता है, नाकारा कर देता है, दीन से किनारा कर देता है, बेहोश तबाह बर्बाद रुसवा कर देता है। लेकिन खुदा के नूर और खुदा के इश्क का जाम जब उसके मुंह से लगे और रूह के अंदर वो मस्ती उतर जाए तो फिर वो ऐसे मस्त होते हैं कि दो आलम को देखकर भी दरमियान से गुजरकर खुदा से वाबस्ता हो जाता है, तो दो आलम से आजाद हो जाता है, मस्त रहता है इन जलवों के अंदर वाला हंद और हर वक्त इश्क में ही डूबा रहता है, हर वक्त इश्क ही में डूबा रहता है। ये कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं जो मंजिल सलूक में सबक सैर हैं और मंजिल सलूक की कैफियात से, उसकी नज़ाकतों से आगाह हैं, आलिम हैं, उसके मुताबिक चलते हैं, उसके मुताबिक चलते हैं। अज़वाज गिरामी, सच पूछो तो ये सारा तलब महबूब और इश्क का सफ़र है। इश्क के सफ़र में आदमी खुद को फरामोश कर देता है, एक कभी जोश आता है कभी होश आता है, लेकिन वो तलब में कमाल हासिल करने के लिए अपने महबूब पाने के लिए होता है। ये जोश भी उसी की तरफ से है, ये होश भी उसी की तरफ से है, ताकि तालिब मंजिल पर पहुंचने में इसे आसानी हो। जब उसे आसानी हो तो वो सबक सैर हो जाता है। सबक सैर उसको कहते हैं जिसके पास वजन कम हो और रफ्तार तेजी के साथ तय कर जाए। बाहर कैफ जनाब रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ने चुनी हैरान के पुश्त सुबे उस्त, बल चुनी हैरान के गर को मस्त हुजूर। अल्लाहुम्मा, आप क्या समझते हैं कि वो जो मस्त और हैरान हो गया उसकी मस्ती और हैरानी की कैफियत आप क्या समझेंगे? आपने क्या समझा? ये हैरान और मस्त दो किस्म के होते हैं। एक वो जिनका महबूब नहीं होता, जिधर पुश्त हो जाए, जिधर मुँह हो जाए, जिधर जाए वो मस्ती में हैरानी में उनका मकाम ही नहीं होता। एक वो होते हैं जिनकी मंजिल मुतय्यन है, जब ये महबूब के वसल के तकाजों से मस्त होते हैं तो इनका रुख रूह का भी, जिस्म का भी, रूह का भी, दिमाग का भी, दिल का भी रुख अपने महबूब की तरफ हो जाता है। बुलाओ तो नहीं बोलता, तवज्जो करो उस तो अपनी तरफ मुतवज्जे करने चाहें तो वह निगाह उठा के नहीं देखता, निगाह उठा के नहीं देखेगा, इसलिए कि मस्त है, इसलिए कि मस्त है। और जिसने इसको मस्त किया है वही इसकी नज़र में है, दूसरा इसकी नज़र में आएगा ही नहीं तो देखेगा क्या? फिर ये हैरान है। और जो आदमी हैरत में डूब जाए, जिस सबब से वो हैरान होता है उसी सबब पे नज़र होती है, उसी सब हैरत उस मरकज से जुदा नहीं होने देती। तो हज़रात गिरामी यहाँ वो बहुत बड़ी खूबसूरत बात कह गए, ने चुनी हैरान के, ने चुनी हैरान के पुस्तस सुवे उस, ने चुनी हैरान के पुस्तस सुवे उस, बल चुनी हैरान के घर को मस्त जूस। वो ऐसा हैरान नहीं कि उस हैरानी ने वो महबूब की तरफ पीट कर दे, वो हैरानी नहीं होती, उसको तो जबजब कहते हैं, वो हैरानी नहीं होती, वो आलाम दुनिया का नतीजे में वो मंजिल खो बैठता है। उसे हुब्बे दुनिया, उसे तलबे दुनिया के बाद जब नुकसान होता है, आरजू में तकमील नहीं होती, ख्वाहिशें पूरी नहीं होती तो वह हैरान होता है। जब हैरान हो तो वो हकीकत की तरफ पुष्ट कर देता है। लेकिन बल चुनी हैरान के घर को मस्त उस, ये आशिक तो ऐसा मस्त है कि उसी की मोहब्बत में गर्क है, उसी की मस्ती लेकर आया है और उसी से मस्ती मिली है, उसी की तरफ ले जाने के लिए मस्ती मिली है। और रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि जब हम जन्नती हमारे सामने आएंगे, वसकाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा,
जब ये मेरे प्यारे बंदे जब मेरे सामने आएंगे तो मैं उन्हें शराब तहूर पिलाऊंगा, वो पाकीज़ा शराब के जिसका नशा उन्हें और मेरे करीब कर ले। तो खुदाबंद आलम अपने वसल की शराब जब पिलाता है तो वो नशा उस आशिक को, उस नशावर को महबूब से दूर नहीं रहने देता, और वह इतना बाअदब होता है कि सांस भी उसके अदब और याद के बगैर नहीं लेता। यह है वो मकाम आशिक। और आखिरी शेर में अर्ज करूँ हजरात, ये सारे नतीजे बयान करने के बाद जनाब रूमी रहमतुल्लाह अलैह फिर इरशाद फरमाते हैं, क्या ये मोहब्बत का सफ़र भी अजीब सफ़र है। और जनाब रूमी ने वैसे अंदाजे के साथ बातें नहीं की, मसलन उन्होंने कहा है कि शराब में नशा है, तो उन्होंने शराब तहूर का मज़ा चखने के बाद लिखा है कि शराब इश्क में मज़ा है, शराब इश्क में लज्जत है, शराब इश्क में मस्ती है, शराब इश्क में हैरत है, शराब इश्क में नबीद वसल है। वो ये बताते हैं और आगे जाकर इरशाद फरमाते हैं, दीदने दाना इबादत इबवद फतह अबवा बेसादत इबवद, दीदने दाना इबादत इबवद। ये दो किस्म के लोग हैं, एक वो जो बिछड़ गए मंजिल से, एक वो जो पहुंच गए मंजिल पर। जो मंजिल पर पहुंचे उन्हें दाना कहते हैं, और जो मंजिल से बिछड़ गए उन्हें नादान कहते हैं। जिन्हें मंजिल मिल गई वो दाना, जिन्हें मंजिल नहीं मिली वो नादान। यहां दाना से मुराद आलिम, लेकिन वो आलिम जो हकीकत के राज जानता हो। यानी कोई दो किताबें पढ़ ले तो उसको आलिम कहते हैं, कदूरी पढ़ ली, शर्वकाया पढ़ लिया, हिदाया पढ़ लिया, सर्वनाव के चंद अबवाब पढ़ लिए, मंतक के चंद उसूल सीख लिए, और उसने उसूल फिक्र पढ़ ली, ये नहीं, इसको आलिम नहीं कहते। आलिम उसे कहते हैं जो खुदा के राज को समझ जाए, जो राजदार खुदा हो जाए, जिस पर हकीकतें मुनकशिफ होती हैं, वो आलिम है। उस आलिम के लिए फरमाते हैं दीदने दाना इबादत इनाज, कि चूंकि ये सलूक मंजिल है, इस सलूक के रास्ते में चलने वाले लोग जब खुदा को पाते, कुर्ब की मंजिल पर पहुंचते हैं, ये आलिम और दाना कहलाते हैं। ऐसे आलिम को, ऐसे दाना को, ऐसे सूफी को, ऐसे शेख को, ऐसे पीर को देखना इबादत से कम नहीं है। आगे वो इस पर दलील देते हैं, इस पर दलील देते कि सैयद आलम नूर मुजस्सम कासिम जन्नत कौसर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि इज़ा रऊज़ो किरल्ला, जब ऐसा दाना तुम्हें मिले कि जिसके देखने से तुम्हें फौरन खुदा याद आ जाए, तो समझो कि वो मकबूल खुदा है। तो मकबूल खुदा को देखना गोया रहमत खुदा को हासिल करना है। फरमाया फतह अब्बाब सआदत इबवद, गोया वली अल्लाह का मिलना, आलम हकीकी को मिलना, राजदार दी को मिलना, राजदार रब्बुल आलमीन का मिलना, ये सआदत है। जिसे सआदत मिल गई वो दुनिया में भी सईद है, वो आखिरत में भी सईद है। रब्बुल आलमीन उसको दुनिया में भी सआदत मंदी अता करता है, उसे आखिरत में भी सआदत मंदी अता करता है। ये वली अल्लाह लोग, ये दाना लोग, ये राजदार दी जितने लोग हैं, ये दुनिया में भी बावफा हैं, आखिरत में भी वफा हैं। दुनिया में भी इनकी दोस्ती काम देती है, हशर में भी इनकी दोस्ती काम देती है।